এটা যে মজার বাড়ি ফিরে এলাম, আমাকে বলছে ভাটপাড়ার হিন্দি ভাষী যে আপনি সবাই কথা বললেন, কিন্তু চালতা রোডে যে হিন্দু বাড়িতে আক্রমণ হয়েছে তার কথা বলেননি, আমি খুব দুঃখ পেলাম। আসলে কি হয়েছে, আমরা এত ছোট, আমাদের লাইভ যারা দেখে দয়া করে দেখে, আর যদি বা দেখে তাহলে পুরোটা না বুঝেই একটা লাইক একটা গালাগাল করে চলে যায়। আজকে ভাটপাড়ার নিঃসন্দেহে সব থেকে বড় প্রবলেম রুস্তম গুমটি, নয়াবাজার, বাড়ুইপুর, বাড়ুইপাড়া, কিন্তু ইসে ভি বহুত বড়া জাদা প্রবলেম চালতা রোড স্টেশন কি 4-5 নম্বর জায়গা আর্য সমাজ আর ও মোবাইল কা দোকান 1 লাখ দোকান লুট হুয়া, 1 লাখ মোবাইল আর উসকা সাথ এক জুয়েলারি কা দোকান জিতেন্দ্র ভারতী হর হিন্দু এলাকা উসকা উপর ভি অটক চল রহা হ্যায়। হম হিন্দু হ্যায় ইসকা মানে এই নেই হম খালি হিন্দু কো দেখেঙ্গে, ইসকা মানে ইয়ে ভি নেই হম খালি মুসলিম কো দেখেঙ্গে। আগর মুসলিম নে জাদা অত্যাচারিত হোগা মে উনকা সাথ দুঙ্গা, আগর হিন্দু নে জাদা অত্যাচারিত মে উনকা সাথ দুঙ্গা। মেরা ইয়ে খেয়াল হ্যায় না মে হিন্দু না মে মুসলমান, হিন্দু কো ভি অত্যাচারিত নেই হোনা চাহিয়ে, মুসলমান কো ভি অত্যাচার কো সামনা না করা পড়ে। ক্যুঁ আরে হাম লোক হ্যায় কি, হাম লোক তো হ্যায় ইয়ে দেখনে কে লিয়ে, আর হাম হ্যায় হাম নেতাজি, আর হামারা সামনে এ বিজেপি কা গুন্ডাই দঙ্গাই আর হিন্দু মুসলমান চলতে রেঙ্গে তো হাম কো হ্যায় কন মানে রাজনীতি বলা লড়নে বলা, তো ইসিলিয়ে ক্যা হ্যায় বিজেপি করতে এক প্রিয়াঙ্কু বোল কে লড়কা, এসা তো আচ্ছাই লড়কা হ্যায় মুঝসে জান পহচান ভি হ্যায়, ও করিব বহুত দিন সে ও বিজেপি কর রহে থে, আর মেরা জো রিপোর্ট হ্যায় ও রিপোর্ট কি মোতাবেক প্রিয়াঙ্কু কা মিলনে চাহিয়ে সবসে পহলে ভরাকপুর পার্লামেন্ট কি টিকিট, জিসকো অর্জুন আমরা গুরুজি জো বহুত ম্যানিপুলেটর হ্যায় বহুত বড়া, মে অর্জুন কো জানতে হ্যায় ও বহুত বড়া খেলাড়ি হ্যায় বহুত বড়া ম্যানিপুলেটর হ্যায়, ইয়ে ভি মোরা মুঝে মালুম থা ও বড়া গুন্ডাই হ্যায় ও বড়া বিজনেসম্যান হ্যায়, লেকিন ও কিতনা বড়া আর কিতনা গন্দা, কিতনা পয়সা আর কিতনা কালি, পয়সা কমানে মে লিয়ে কমানে কে লিয়ে ইয়ে কিতনা গন্দা কাম করতে হ্যায় ইয়ে কবি মেরা মালুম নেই থা। এক তো দেখা উসকা লড়কা আপনে লড়কা বোলা জো পবন সিং চুনাও মে খাড়ে হুয়ে হ্যায় ও বোল রহা হ্যায় কি মেরা পিতাজি ঝুঠ বোল রহে হ্যায়, মেরা চাচা মেরা মা কো খুন করনে গয়ে থে গুলি চালায়ে, মা মরনে ওয়ালি থি লেকিন পিতাজি নি আকে পিতাজি আকে বোলা নেই সৌরভ কুছ নেই কিয়া, তো পিতাজি ঝুঠ বোল রহে হ্যায় মেরা মাতাজি মরনে ওয়ালি থি আবি ভি ইঞ্জুরি হ্যায়, লেকিন জো পিতাজি তোমারা মা কো মরনে কে লিয়ে ঝুঠ বোলা সৌরভ কো বচানে কে লিয়ে
तुमको फंसा दिया, माँ को दूसरा एक कमरा में पागल करके रख दिया, क्या तुम्हारा शर्म नहीं होता कि अपनी माँ की दुखी आंसुओं से आंखों आंसू निभाना बड़ा है या माँ को धक्का मारकर पगली बनाकर कोई मोहना कोई जूट मिल में एक चोर कुटरी का बंदा घर में रखकर आपने फुर्ती अपने दवाई अपने पैसा अपने पवार के लिए जो पिताजी माँ को खून करने को हत्या को घटना चाप दिए थे उनको साथ लेकर अब घूम रहे हैं। हम देखा कि एक साथ भी वोट देने गए थे, क्यों गया? आपका क्या अकेला जाने का दम नहीं था? लेकिन शायद आपका पिताजी मुझे बताया आपको, जय चलो हमारा साथ चलो, तो आप पितृभक्त हनुमान है, चल गया पिताजी से वोट देने के लिए गोलघर। लेकिन ये नहीं सोचा आपको साथ अपने फ्रेश मुख पीछे जब अर्जुन सिंह को देख लिया, सुदारा दुनिया में आपको कोई परिचित थी नहीं थे, सब खत्म हो गया। ए अर्जुन का बेटा, अर्जुन का बेटा, बाप भी गया अभी बेटा भी जाएगा, ये आपका जमींदारी, ये MP MLA चेयरमैन क्यों आप? लेकिन मैं वादा करते अब तो बंगाली नहीं समझते हैं, जो जिस जगह में बहुत प्यार करते हैं और मान लीजिए कि प्यार करते करते वो मर गए, तो हिंदू धर्म ये कहते हैं उसको आत्मा वो जगह से नहीं जाते हैं, वो चलते रहेंगे। ऐसा ही मेरा भाटपाड़ा से प्यार हो गया, और जिस दिन भाटपाड़ा मैंने पहला गया तो पहला प्यार है, पहली बात है, उसका नाम है मैंने प्यार किया। तो मैंने प्यार किया बोलते बोलते कबूतर भाग्यश्री को लेके आपका पास पहुंचे, पहले प्यार की पहले चिट्ठी, कबूतर लेके जा जा जा, कबूतर चला गया एक पार्लियामेंट में, विधान दिनेश त्रिवेदी को नाम लिखा दिया, और इतना प्यार है मेरा प्यारी भाटपाड़ा, और वो भाटपाड़ा को खत्म करने के लिए एक दाना बोझ एक लालच के नहीं, आपका घमंड के रखने के लिए बम मार देंगे, चालता रोड 4-5 लाइन, आर्जो समाज रोड, जितेंद्र पारसी कहाँ नहीं, ये शर्मा जी को ज्वेलरी शॉप, मोबाइल का 1,00,000 मोबाइल चोट, हिंदू लोग को घर में बम मरा दिया। अरे छी छी छी, अब तो हिंदू है ना, अब तो हर टाइम बोलते हैं हम हिंदू हो, और मुझे बोलते हैं वो मुसलमान है। ये जो सही है, ये मेरा नाम है मदन मित्र, गोत्रो विश्वा मित्र, और हर रोज मैंने माँ भवतारिणी दक्षिणेश्वर में, मेरा घर जहाँ बैठे हैं ये मेरा घर नहीं, मेरा घर है मंदिर की भीतर,
जहाँ पहुँचने को साथ साथ एक सुंदर, बहुत ही सुंदर, परमा सुंदर बास आते हैं मंदिर से, जहाँ बैठे हैं हमारा माँ भवतारिणी। तो मैं भी हिंदू हूँ, लेकिन मैंने कभी सोचा नहीं, मैं इधर कभी एमएलए था, ये वोट लाने के लिए जब मैंने आया था, सुना दिन में 10 रात में 10 मर्डर होता, दिन शुरू होता बम की आवाज से। हमारा 6 साल में एक भी हत्या, एक भी बम। जो लोग बमबाजी करता था ये तो सही है, लेकिन आम उसका हाथ में सरकारी नौकरी दे दिया। जे बाबा बम मत भरो और 23 जनवरी 26 जनवरी छोटा छोटा बम बनाओ, पटका, हम लोग पटका फटेंगे। तो बम कैरेक्टर चला गया दमन से। अभी भी शायद लोहा गेट की इधर उधर तरफ कोई लोग बनाता है, मुझे कोई किसी ने बताया क्या लोहा गेट में बम गोली ये सब बना। फिर भी मैं उसका भी अनुरोध करूंगा, क्यों ऐसा करता है। पहले हमारा कलाम साहब को पड़ता, वो भी अभी चेयरमैन इन काउंसिल, नहीं कुछ नहीं करना चाहिए, शांति से रहना चाहिए। लेकिन अर्जुन सिंह मुझे दिखा दिया, वो पहले मुझे बोलते थे आपको मालूम नहीं मैं क्या करते थे। असल क्या है, मैं अर्जुन को देखो बहुत बहुत मजा लेते थे, खुशली आती थी कि खोका बाबू देखे है ना, वो जरा खोका बाबू का था, ऐसा ऐसे खोका बाबू जाए, लाल जूतो पाए, ए पाँव में जूता, शर्ट पैंट, सनग्लास, और वो जाते हैं ऐसा ऐसा करके। घर में सारा रात नींद नहीं होता, बहुत बिजनेस है ना, माल मलेशिया दुबई डॉलर घुराने का काम करते हैं, प्रमोद नगर आना पड़ता है, फिर अभी ये जो टावर है बीटी रोड में जो टावर है, वो टावर का बगल में जो नया मकान बना है उधर में भी जाना पड़ता है, और रविंद्र भारती की बगल में, रविंद्र भारती के सामने, तो छोड़ दीजिए, देखो बेकार की बात है, आप आपका काम करो, दूसरों कौन क्या करता है तुम्हारा क्या है। ऊपर वाला ने रामचंद्र का सीसीटीवी चल रहा है, उस सीसीटीवी में जो पकड़ जाएगा अच्छो, हम लोग इसमें नहीं जाते। लेकिन आज मैं समझ गया है, जो अर्जुन को बहुत दिन पहले से मैं जानते थे, जो मुझे दादा कहते थे, सम्मान देते थे, मैं ये पहुंचने को साथ साथ चार छोड़ के जीते, वो अर्जुन बदल गए। महाभारत को अर्जुन तो बदला नहीं, लेकिन ये अर्जुन बदल के ये दुर्योधन बन गए। लूट, दंगा, तलाश, पूर्ति, आज जो दिखा रहा है भाटपाड़ा में, सबको बोल रहा है मदन मित्र जीतेगा, हम जीतेगा, मर वो सब कोई नहीं, ये भाटपाड़ा में और किसी का नाम नहीं रहेगा। अरे भगवान भी ऐसा नाम कट नहीं करते हैं कि आकाश में, ऊपर में, कैलाश में खाली हमारा नाम रहेगा, जगन्नाथ देव भी नहीं कहते खाली हमारा नाम रहेगा। ये हिंदू होने के नाते कहता है भाटपाड़ा खाली हमारा नाम रहेगा, तो जनता चाहेगा तो रहेगा, झगड़ा क्यों करते हैं बेटा, क्यों घर जलाते हैं। देखिए ये चलता पाड़ा पूरा हिंदू, ये मोबाइल स्टोर से 1 लाख पूरा लूट, 4-5 लाइन आर्जो नगर हाँ, पूरा हिंदू का ऊपर अत्याचार कर दिया, गोली मारा, बम मारा, मारने का टाइम बोला मदन मित्र जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद, और उधर से निकल के रुस्तम बस्ती बाड़ी पड़ा,
रुस्तम बस्ती काकी नाड़ा, वो भी सब जला दिया। अच्छा बोलिए, आपका तो इतना पैसा है, क्या नहीं है? दुनिया की ताकत, पैसा, बारी, गाड़ी, मंगना सब है, फिर भी अपना इतना पैसा का क्या लालच है? क्या इसको घमंड निकलते हैं? तो मारना है, मैं आपसे एक ऑफर करता है। अर्जुन जी, भाटपाड़ा को मैं वादा किया था, भाटपाड़ा को बचाने के लिए मैं आपको एक प्रस्ताव देंगे। ये लीजिए आपका हाथ पर गोली, ग्लॉक, ग्लॉक सबसे दामी रिवॉल्वर। चलिए आप जहां बोलेंगे हम जाएंगे। दीजिए मुझे गोली, बस जा, खत्म हो गया कहानी। ये एक अधूरी कहानी, लेकिन मरने को पहले एक शर्त देना चाहिए। ये मरने को बाद जब तक जिंदा रहेंगे मैं ऊपर से आपको समर्थन करूंगा। किसी का ऊपर जुलुमबाजी, गुंडाई, बदमाशी, दलाली, दखल, मार लूट, इसका बीबी इसका उठा के लो, उसका बीबी उठा के लो, घर का बीबी इधर का उधर कर दो, ये सब तो नहीं, ठीक नहीं है। देखो पाप किसी को नहीं छटते। अर्जुन, एक दिन तू मेरा भाई था, तुमसे मेरा ये वादा है, अब अच्छा हो जाए ना, एक बार ठीक से चलिए। क्यों मारते हैं? ए चलता रोड, रुस्तम गुमटी, यूसुफ भाई है हमारा 8 नंबर में, कितना पढ़ा सुना है उनका। ये प्रियंकु लोग तो कितना अच्छा पार्टी वर्कर है, वो भी बीजेपी करते हैं, लेकिन वो मर्डर, दंगा कुछ नहीं है। चलिए देखते रहिए 23 तारीख क्या निकालते हैं, लेकिन जो भी निकले, अर्जुन सिंह जी मैं आपसे वादा करता हूं, मुझे भाटपाड़ा में रहने के लिए एक घर चाहिए, जो घर में एसी हो ना हो, फ्रीज ना हो, कम से कम एक टेबल और लेटर पैड रहेंगे, जहां से हम भाटपाड़ा जनता के लिए हर रिपोर्ट थाना में, रिपोर्ट जूट मिल में जो लिखना है हम लिख देंगे, पैसा, एक्स्ट्रा कॉपी, जेरॉक्स सब हम बैठा देगा, कुछ पैसा नहीं। अच्छा अर्जुन जी, आप जीत जाएगा तो बहुत खुश होगा ना? चलिए, अगर उपवाला चाहते हैं तो जीत जाइए, लेकिन एक बात, जीतो और ना जीतो, सबसे पहले रुस्तम गुमटी, बारुई पाड़ा, नया बाजार, गली नंबर 7, 20, 12, 11 नंबर, 14 नंबर, 17 नंबर, ऐसा कोई जगह नहीं है भाटपाड़ा में, गोलघर, हर जगह में शांति प्रतिष्ठा करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं मैं आपका साथ दूंगा, ऐसा शांति कर दीजिए भाटपाड़ा में कि आपको कभी लड़ना नहीं पड़ेगा। मैं एक सबसे ऑफर दे रहा हूं, लेकिन मैंने कल बोला था, आज भी बोल रहा, ये गुंडाई अगर और ज्यादा चलने रहे तो गुंडाई खत्म हो जाएगा। गुंडाई तो कब्रिस्तान में लाकर, बर्निंग घाट में जाकर, इसका ऊपर माटी देके इसको जला दिया जाएगा। इतना मत चमकाइए, इतना मत चमकाइए। हर रोज देखिए, हिंदी में एक कहावत है, एक दिन सुनिए, चमकाना है तो एक दिन चमको, ठीक है मान लिया, बोला बेचारी चमकाएगा मान लिया, इतना ना मत चमको, इतना ना पंचो, मेरा दिल गर्म हो जाए। ठीक।
जंग तो खत्म नहीं हुआ, शुरू होने वाला है। अभी ये जन्म, ये लड़ाई, जब भाटपाड़ा इंग्लैंड जाएगा तो लड़ाई भाटपाड़ा इंग्लैंड में जाएगा, जब ये दिल्ली जाएगा तो ये लड़ाई भाटपाड़ा का दिल्ली पहुंचेंगे, जब बीटी रोड से जाएंगे बीटी रोड में पड़ेंगे, जब परासत रोड में जाएंगे परासत से, जब बैरकपुर तो बैरकपुर। हम तो हंसी मजाक करते हैं, चलो ठीक है, कोई तकलीफ नहीं, अच्छा से रही हो, सबको मेरा प्रणाम। अरे 1300 वाचिंग हो गया, ओ हो, मैं अर्जुन को बारे में इतना बात बोल दिया। देखिए 7 दिन पहले से शुरू किया बूम, कल किया, आज भी सारा दिन किया, शायद उसका बूम खत्म हो गया। चिंता मत करो, अगर तुम्हारा बूम नहीं है, हमारा आदमी को हम बोल देगा, तुमको बूम नहीं मारेगा। बाल बच्चा बीवी बच्चा है, उसका ख्याल करो, धरती का ख्याल करो, सोसाइटी का ख्याल करो, और जो माँ है, जो मानुष है, जिसमें जिंदगी है, उसको जरा ख्याल रखो। इतना घमंड मत दिखाओ, क्योंकि जो सितारों ऊपर में रहते हैं वो भी कभी कभी फड़क से नीचे गिर जाते हैं। ऐसा मेरा कभी नहीं होगा, क्योंकि सुपरस्टार एकदम ऊपर का स्टार मैं नहीं हूं, हम खाली ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। मोदी मोदी यस पापा, 15 लाख नो पापा, 2 करोड़ एम्प्लॉयमेंट नो पापा, 15,000 crores ब्लैक मनी वापस नो पापा, टेलिंग लाइस हर घर में चलते हैं। चलिए छोड़ दिया, मार दिया जाए कि छोड़ दिया जाए, कल अर्जुन सिंह आपसे मुलाकात होगा, उसी जगह पर, उसी टाइम में, उसी हालत में। सरफरोशी का तमन्ना आज हमारा दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कतील है। ऐसा क्यों किया अर्जुन सिंह? मेरा तो कोई घर वाले नहीं थे, आप ही देशवाली, आप ही का सब था, आप ही का आदमी को इतना मार दिया कि इतना कष्ट हो गया। छी, एक वोट जीतने के लिए इतना गर्म। चलिए मैंने रिपोल छोड़ दिया, दरकार नहीं। जो पहला पोल है वही पोल पोल है, वही होता है जो मंजिल खुदा होता है। अर्जुन कल से गुंडाई बंद करो, एक भी गुंडा भाटपाड़ा की 17 वार्ड में कहीं भी जाएगा और एक आदमी को हिंदू या मुसलमान परेशानी करेगा तो मुझसे सिवा खराब नहीं होगा।
This is the last warning for one, Arjun Singh. Be careful. Apu sab ganda karte hai. Apu sab thuk dete hai. Apu sab chor bolte hai. Dekha na jab hum jate hai, kitna aadmi aate hai selfie lene ke liye. Aap log ka office se phadak se phone, photo uthate hai. Aur aap jab jate hai, har ghar ko maa, bachche log ladki ko bolta hai, ए जा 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 तुरंत दरवाजा जंगला बंद कर देखता ना गब्बर जा रहा है अर्जुन जा रहा है शर्म होना चाहिए लड़का हुआ लड़का को शादी देना है बीवी है बाल बच्चा है ठीक है ये बीवी वो बीवी जो है ठीक है इसमें कोई असर नहीं पड़ता ये आपका अपना पद है गुंडाई बंद करो हाँ लास्ट वार्निंग बंद करके मुझसे दोस्ती करो हम हैं लेकिन वादा करना पड़ेगा बिजनेस करो लेकिन बिजनेस करने के लिए अगर किसी का जान लेना जरूरत है वो बिजनेस बंद कर देना चाहिए ये जूट मिल को वर्कर लोग को पैसा ठीक से मिल देना है इसको पैसा कमीशन नहीं मारना है भगवान तुमको अच्छा करेगा मैं वादा करता हूँ आप जितना पैसा कमाते हैं मैं दूसरा एवेन्यू आपको दिखा देंगे जहाँ से आपको पैसा मिलेंगे लेकिन बच्चे लोग को पैसा गरीब लोगों को पैसा कॉलेज को पैसा डेंगू का पैसा पोलियो का पैसा लेप्रोसी का पैसा जो था पूर्व समय में सब भेज दिया I would like to request to Mr. Arjun Singh, be happy, be merry, do good things. शायद ये लड़ाई में आप जीत ना जीते, जरूर आने वाला दिन में कोई ना कोई आप जरूर जीतेंगे मैं आपको आशीर्वाद देता हूँ। लेकिन उसको पहले ये बुरा धंधा, गुंडाई, थानाशाही, जनता के ऊपर बेईमानी, ये सब बंद करना पड़ेगा। ठीक है थैंक यू वेरी मच सब लोग अच्छा रहिए वेरी गुड अरे 1.6K वाचिंग तो अपना सबाई भालो थाकबेन आमार दो दिन मध्य भाटपाड़ा निर्वाचन माने काउंटिंग एक काउंटिंग है अभी चाइना आमार जन ने क्यों प्राण दिक जेता आरा कोनो बड़ो कथा नहीं আরে ওপরওয়ালার মানুষ যদি মনে করে একে কালকে জিতিয়ে দেবো আমার জেতার ছিল একতলায় আমায় জিতিয়ে দেবে দশতলায় এটা মালিকের ইচ্ছে এই জেতার জন্যে কোঅপারেটিভের টাকা খেয়ে নিতে হবে মাইনের টাকা খেয়ে নিতে হবে একশো দিনের টাকা খেয়ে নিতে হবে অর্জুন সিং তো অনেক টাকা এত টাকা লাগে কেন কি হয় আমাদের সারাদিনে পঞ্চাশ একশো টাকা বাদে শুধু গাড়ির তেলের টাকা তাও কোনোদিন এ দেয় ও দেয় কিসের খরচা এত কমালেই তো হয়ে যায় এই তো শরীরটা ঠিক রাখে না বলে কই ইলেকশন করতে গিয়ে হোঁচট খেয়ে পড়ছে এদিক থেকে ওদিক থেকে যখন তখন সিআরপির কোলে শুয়ে পড়ছে মানায় একটা বাহু বলি বলে কথা একে মারতে গিয়ে পড়ে যাচ্ছে ওকে মারতে গিয়ে ছিটকে পড়ছে হোঁচট খাচ্ছে স্ট্যান্ডার্ডটা খারাপ হয়ে যাচ্ছে আমি ভাটপাড়া ডেভেলপমেন্ট অ্যান্ড প্রোগ্রেস কর্পোরেশন বানাতে দিয়েছি আপনাকে কিন্তু থাকতে হয় ভাই ওই কমিটিতে না চেয়ারম্যান কত করা যাবে না চেয়ারম্যান তো আমাকেই থাকতে হবে এমনি আপনি একটা কমিটি মেম্বার বা কিছু হিসেবে থাকতে পারেন আপনার স্ট্যাটাস অনুযায়ী ঠিক আছে ছাড়ি অনেক কিছু বললাম ওকে
কিন্তু সেরম কেউ কিছু বলেনি। ওকে বাই, থ্যাংক ইউ অর্জুন। আর গুন্ডামি করিস না, বন্ধ করে দে, আগুন জ্বালাস না, আমি তোর দাদা হিসেবে বলছি। ভোট তো যাওয়ার হয়ে গেছে, কার চুপি, জোর চুরি, রিগিং, জুয়ার চুরি, যা তোর মানায় তার একটাও তুই বাদ দিস নি। গুন্ডামি, রক্ত জড়ানো, পয়সা মারা, চোরটামি, মোদিকে মিথ্যে কথা বলে নিজের টিকিট ছেলের টিকিট নিয়ে নেওয়া, বেচারি প্রিয়ঙ্কুদের টুপি দিয়ে দেওয়া, যে মুকুল তোকে নিয়ে এলো সেই মুকুলের বিরুদ্ধে তুই কি করলি? মুকুল আর কোনো স্টেটমেন্টই মানে না, যদি এটা তোদের ব্যাপার। যাই হোক, এসব আর করিস না, ভালো থাকিস, দেখা হবে। হ্যাঁ, 23 তারিখ। আর কাউকে না মেনে মারার ইচ্ছা থাকলে আমায় বলবি, যেখানে বলবি চলে যাবো, ধাপার মাঠ, সেখানে গিয়ে মারবি। তুই থাকবি আর আমি থাকবো, আমি হাত তুলে দাঁড়িয়ে থাকবো, তোকে মারার সুযোগ দেবো। তুই কিন্তু একবারও বলিস না দাদা তোমাকেও একটা সুযোগ দেবো, দিলে কিন্তু বিপদে পড়ে যাবি। যারা মদন মিত্র স্ট্রেন সম্বন্ধে অবহিত, আমার ভেতরে তো একটা ঈশ্বর দত্ত ক্ষমতা আছে, প্রয়োগ করলে বিপদে পড়ে যাবে। তোকে স্বেচ্ছায় বললাম এসে কবে মারবি, মারার আগে একটু খাইয়ে টাইয়ে নিস। থ্যাংক ইউ, ঘুম তো আছে, আমি ঘুমোবো। যাদের বাড়িতে আগুন জ্বলছে ভাটপাড়ায়, মারছে, বাড়ির মেয়েদের টেনে নিচ্ছে, বাচ্চাদের উপর বোমা করছে, তারা কী করবে? তাদের জন্য তো আমায় জাগতেই হবে। তাই এক্ষুনি চোখে জল দিয়ে একটু লঙ্কা বাটা দিয়ে দেবো। ভালো থাকবেন, গুড নাইট, থ্যাংক ইউ।